अस्सलाम वालेकुम। आज जो प्रोडक्ट का रिव्यू करने जा रहे हैं एक ऑटोमेटिक डोर लॉकर है। ये उनके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है जहाँ छोटे बच्चे हों जो कि बाहर जाते हैं, दरवाज़ा बार बार खोल देते हैं, बंद करने की झंझट होती है। तो ये मैंने दराज से ऑर्डर किया है। एक तरफ ये 3M डबल टेप से ये लॉक लगेगा और दूसरी जाने भी ये एक स्ट्रिंग है जो टेंशन मैकेनिज़्म के थ्रू ये इन आउट होता है। तो अभी तो फील भी अच्छा है और ये थोड़ा स्ट्रॉन्ग भी थोड़ा लग रहा है। लेट्स सी कि मैं इसको इंस्टॉलेशन के बाद आपको वीडियो दिखाऊंगा ये कैसा लगता है। शुक्रिया। ये बिल्ट इन एक अच्छा एडिसिव के साथ ये इसका लॉक दिया हुआ है जो इस हुक के साथ टाई अप होगा। तो एक साइड जो है मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दी है और काफ़ी अच्छी पेस्ट लग रही है। इसकी परफॉर्मेंस हम आगे चेक करके खोल के अभी तो फ़िलहाल मैंने लगा दी है। फर्स्ट हमने एक एडिसिव साइड हमने लगा दी है यहाँ पे और अब हम इस पे यहाँ लगाएंगे। थोड़ा डिस्टेंस देख के ज़रूर कि आपको अंदाज़ा हो कि दरवाज़ा किस तरह बंद होगा। हम लगाने जा रहे हैं। मैं इसकी अदर साइड को पील ऑफ करता हूँ ताकि मैं इजीली इसको लगा सकूँ। इंतहाई आसान तरीके से ये बहुत अच्छी ग्रिप में लगा है। जब मैं लगा रहा तो मुझे महसूस हुआ काफ़ी अच्छी फिटिंग में ये लगा है। अब इसकी परफॉर्मेंस और ड्यूरेबिलिटी चेक करनी पड़ेगी। मैं दरवाज़ा खोल के ये फिटिंग हो चुकी है। फिटमेंट अभी टेप से हुई है, स्क्रू से भी कर सकते हैं अगर ज़रूरत हो। ड्यूरेबिलिटी आपको लगती है कि ज़रूरत है मज़ीद तो आप इसको स्क्रू से भी कर सकते। मैंने अभी फ़िलहाल जो गिवन एडिसिव्स थे और स्टिकर्स उससे लगाया है। अब इसको टेस्ट करते हैं। फुल स्ट्रेच किया मैंने, मोर देन मीटर है ये। अब मैं स्लोली छोड़ रहा हूँ। दरवाज़ा मेरा टाइट है, शायद मुमकिन है बंद ना हो, बट ये बहुत अच्छा रहा। ये एक बंद भी हो गया। तो एक अच्छी प्रोडक्ट है ये। आप बिल्कुल ले सकते हैं, टेस्टेड है। और ख़ास तौर पर उनके लिए जहाँ पे बच्चे दरवाज़ा खोल के बार बार रूम के चले जाते हैं। थैंक यू, शुक्रिया।